वेलकम टू संबित हल्ला टेक्सपोर्ट चैनल। मैं हूं संबित। तो आज मैं आपको कुछ अपडेट दूंगा मेरे बारे में। 2-3 दिनों से मैंने कोई भी रिकॉर्डिंग नहीं किया या फिर कोई भी नया वीडियोस नहीं डाला मेरे चैनल पे। इसके लिए बहुत बहुत सॉरी, और मैं कोशिश करूंगा आगे चल के अच्छा रिकॉर्डिंग डालने के लिए। और आज यहाँ पर क्या प्रॉब्लम हुआ, एक्चुअली 2-3 दिनों से यहाँ पर माइक बज रहा था ब्लड डोनेशन कैंप के लिए, और उस माइक का साउंड को अवॉइड करने के लिए मुझे रिकॉर्डिंग के सूटेबल सिचुएशन नहीं मिल रहा था। इसके लिए मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया, और एक बार ट्राई किया था और वो वीडियो अपलोड भी कर दिया था। मेरा जो MI का राउटर लिया है उसका जो अनबॉक्सिंग वीडियो वो मैंने अपलोड किया था, उसका ऑडियो आप देख चुके हो। और आप अगर नहीं देखो उसका ऑडियो जाके देखो तो आपको पता चल जाएगा कितना मुश्किल होता है, क्योंकि वहाँ पर भी मैंने 100% नॉइस, जितना हो सके नॉइस को रिडक्शन करने के बाद मेरा जो वॉइस निकलता था वो एकदम से बिखरा हुआ था, वो बेकार सा था, और मेरा ऐसा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं लगा। इसके लिए मैंने दोबारा उस नॉइस सिचुएशन में रिकॉर्डिंग करना नहीं चाहता था और रिकॉर्डिंग नहीं किया। आगे चल के मैं शायद कर सकूँ रिकॉर्डिंग वगैरह, क्योंकि मुझे कभी कभी प्रॉब्लम आ जाता है। मेरे घर के पास ही ट्रेन है, और ये देखो एक ट्रेन खड़ा हुआ है यहाँ पर, देख सकते हो एक ट्रेन खड़ा हुआ है, और ये जो ट्रेन का साउंड है यहाँ से मिल जाता है, इजीली मिल जाता है। तो कभी कभी क्या होता है, मैं जब रिकॉर्डिंग करता हूँ तब ये साउंड बहुत ही प्रॉब्लम में डाल देता है, और कभी कभी पों पी। और ये जो रास्ता है, ये जो रास्ता देख रहे हो कोने पे, मैं पूरी तरह से नहीं दिखा सकता क्योंकि यहाँ पर और भी लोग चल रहे हैं। वहाँ पर ऊपर जो रास्ता देख रहे हो, तो यहाँ बहुत सारे लोग आते जाते हैं, और सारे दिन करीब रात के 2 बजे भी यहाँ से लोग आते जाते हैं। तो इसका भी शोर शराबा होता रहता है। तो कब रिकॉर्डिंग करूँ, इस तरह का प्रॉब्लम के लिए बहुत बहुत सॉरी। आगे चल के कोई इम्प्रूवमेंट लाऊँ, यानी मेरे घर में कोई साउंड प्रूफ कुछ सिस्टम बिठाऊँ, या फिर कोई ऐसा अपडेट करूँ कि साउंड प्रूफ हो जाए मेरे घर, तो तब जाके अच्छा वीडियो निकल के आ सकता है। पर अभी नहीं, अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ जितना जल्दी हो सके आप लोगों को अपडेट देने के लिए। पर आप लोग देखना मेरा वीडियो और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं इस तरह से कुछ ना कुछ अपडेट तो दे ही दूँगा। और अब मैं आज जो वीडियो कर रहा हूँ, एक्चुअली क्या हुआ है, अभी तो पावर कट हुआ है, क्योंकि कल तक तो वो शोर शराबा था, और कल तक मैं बहुत ही टायर्ड था और दूसरे कामों में बिजी था, तो मैंने वीडियो नहीं बनाया। आज जाके जब वीडियो बनाऊँगा और बैटरी भी फुली चार्ज है, तब जाके मुझे एहसास हुआ कि अभी पावर कट हुआ है, और मेरा बाकी सारा जो ब्लॉगिंग का काम था वो भी बंद हो चुका है अभी। तो क्या करूं, अभी तो वेट करने से ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता है। और इन्वर्टर या फिर जो भी कहो वो सब मेरे घर पे नहीं है, और आगे चल के शायद ले लूँ तो तब जाके कुछ मुश्किल आसान होगा। पर जो इंटरनेट है वो तो नहीं सुनेगा। थोड़ा बहुत एडिटिंग का काम तो चल जाएगा कंप्यूटर से, पर मुझे नहीं लगता। वो देखो ट्रेन जो चल रहा है उसका साउंड भी आने वाला है। यही प्रॉब्लम होता है। वो देखो ट्रेन जो चल रहा है, देखा साउंड आ रहा है, ऐसे ही होता है। ये प्रॉब्लम हमेशा मेरे साथ ही होता है, ट्रेन चलने की आवाज़। और माल ट्रेन जो है आप लोग शायद जानते हो, कभी कभी लोग नहीं जानते। मेरे घर इतना नज़दीक होने की वजह से कभी कभी घर भी हिलता है। जितना ज़ोर से ट्रेन जाएगा या फिर कोई भी माल ट्रेन वगैरह जाएगा, तब जाके वो लोड के लिए जो प्रेशर पड़ता है ज़मीन पे, उसके लिए हमेशा ही घर हिलता है। यानी हमारा पूरा जो बिल्डिंग है वो हिलता है, और यहाँ पर आसपास का घर, सभी घर लगभग हिल जाता है। और यहाँ से थोड़ा दूर की बात करूँ, यानी मेरे पीछे वाले जो घर है, ये पीछे वाले जो घर है वहाँ पे थोड़ा कम हो जाता है, क्योंकि डिस्टेंस जब बढ़ता है
तब जाके वो कम हो जाता है। और यहाँ पर जो लोग चल रहा है ट्रेन में, आप देख सकते हो कितना बुरा हालात है उसका। तो ये साउंड वगैरह तो आता ही रहता है, तो इससे बच के मुझे रिकॉर्डिंग करना होता है, जो कि नामुमकिन है, क्योंकि हमेशा ही कुछ ना कुछ साउंड मेरे साथ ही आ जाता है, मेरा साउंड के साथ, और घुल मिल जाता है। उसको नॉइस रिड्यूस करने के बाद भी मैं जब भी चुप होता हूँ तभी जाके वो साउंड आपके सामने चला आता है। तो यही प्रॉब्लम है, सॉफ्टवेयर है भाई, वो ठीक से नॉइस रिड्यूस नहीं कर सकता असली ओरिजिनल जो वॉइस रिकॉर्डिंग सिस्टम है उसके बगैर। तो मेरे पास उतना अच्छा माइक तो नहीं है, पर रोड का माइक है, काफ़ी अच्छे से आउटडोर शूटिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। मेरे गले पे कुछ भी नहीं लगा हुआ है, देखो साफ है, कुछ भी नहीं है मेरे हाथों पे। ठंड भी लग चुका है, एकदम सॉरी। और क्या कहूँ, ऐसे ही चल रहा है। मैं छत पे आया, मुझे बुरा लग रहा था, क्योंकि मैं एक्चुअली बंगाली हूँ और इस तरह से हिंदी में बातें करने के लिए कभी कभी पहले तो बहुत ही शर्म आता था, और अभी आसपास देखना पड़ता है, डर लगता है। हो सकता है आप लोग कई सारे मेरे दोस्त होंगे, मुझे पहले से ही पहचानते होंगे, और इसके लिए आप भी रेडी नहीं हो सकते। कभी कभी इस तरह का प्रॉब्लम भी होता है, और आगे चल के शायद मिलने वाला है, क्योंकि बहुत सारे ब्लॉगर्स या फिर यूट्यूबर्स को देखा इस तरह से फाइनली वो चल पड़ते हैं। और जो कैमरा का वेट है, मैं क्या कहूँ, कैमरा का वेट बहुत ही ज़्यादा होता है। मैंने बहुत आसान समझा था, पर इतना आसान तो नहीं है। कोई भी काम आसान नहीं होता जब तक वो थोड़ा टाइट दे देता हूँ इसे, अब जाके ठीक ठाक है, राइट। तो ऐसे ही मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ, और जो स्ट्रैप है, स्ट्रैप को ठीक तरीके से ले लेता हूँ, क्योंकि एक हाथों से अगर कैमरा गिर जाए तो मुश्किल हो जाएगा। उसके लिए मुझे स्ट्रैप को पकड़ते हुए ये हैंडल बार को भी पकड़ना पड़ता है, जो कि सेल्फी स्टिक का है। हाँ, ये सेल्फी स्टिक कैमरे का नहीं, कैमरे का है, DSLR कैमरे का। आप मोबाइल भी माउंट कर सकते हो, और ये थोड़ा लंबा भी हो सकता है, पर इसे सिक्योरिटी कम हो जाता है, क्योंकि मजबूत नहीं रहता। तो इससे काफ़ी अच्छे से रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। और कैमरे का वेट काफ़ी 800 ग्राम्स का है, और ये पकड़ लो 200-250 ग्राम का तो होगा सेल्फी स्टिक। तो इसके लिए अनाउंसमेंट सुन रहे हो, यही प्रॉब्लम होता है। तो बोया का माइक मेरा तो ख़राब हो चुका है, इसके लिए मुझे रोड का माइक ही लेना पड़ा। रोड का माइक पहले से ही ले लिया था EMI पे, तो EMI ख़त्म हो चुका है, क्योंकि 3 महीने का EMI था। और मैं कभी कभी प्रोडक्ट जो नो EMI कॉस्ट या फिर बहुत ही कम कॉस्ट में मिलता है, जहाँ पर EMI का प्राइस नज़र में नहीं आता है, यानी इंटरेस्ट का अमाउंट, तो तब जाके मैं EMI पे ले लेता हूँ। तो यही है, और क्या कहूँ। छत पे आना मुझे अच्छा लगता है, पर यहाँ पर सनलाइट भी बहुत तेज़ है, और मैं एक शेड के नीचे बात कर रहा हूँ, देख सकते हो यहाँ पर शेड है, और इसके नीचे बात कर रहा हूँ। बहुत ही सनलाइट है, और मेरा स्किन उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि सनलाइट पे आते ही मुंह पर काला स्पॉट पड़ने लगता है। तो कोशिश करता हूँ कि ठीक तरीके से रहने के लिए, पर भूल जाता हूँ अपने चीज़, कभी ख्याल नहीं रख पाता। तो अभी सनलाइट बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा आँखों पर चुभता है, बाहर जो वॉल है उस पर रिफ्लेक्ट होने के बाद भी। यहाँ पे हम आते रहते हैं, और छत सभी लोग को पता है, छत बहुत ही प्यारा होता है, स्पेशली बच्चों के लिए। छत पे जाके बहुत सारे लोगों को देखो, या फिर जो नेचर है उसको महसूस करो। मैंने पहले भी मेरा ब्लॉग वगैरह था, वहाँ पर बताया था ये छत बहुत ही अच्छा होता है। वो रहा बाइक का साउंड, आप लोग कुछ देर में ही पता चल गया होगा। और आज मौसम भी बारिश हो चुका है कुछ देर पहले, यानी 2-3 घंटे पहले बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश हो चुका है। उसके लिए थोड़ा सुनसान है, उसके लिए साउंड कम आ रहा है, पर अभी तो ठीक ठाक हो चुका है। आगे चल के शायद शाम को, यानी शाम 5 बजे से बहुत ही
ज़्यादा शोर शराबे में फिर से गुजरना पड़ेगा। और बारिश आया तो कोई भी बात नहीं, वीडियो रिकॉर्डिंग की बात तो छोड़ ही दो, आप खुद का आवाज़ भी नहीं सुन सकते। होप आपको ये थोड़ा ब्लॉग टाइप का लगा और मैं बताया आपको कि क्या क्या प्रॉब्लम में गुजरना पड़ता है और मुझे क्या लगता है, मैं कैसा फेस करता हूँ, और मेरे बारे में भी कुछ पता चल रहा है आपको, मेरा नेचर के बारे में और मेरा प्रॉब्लम्स वगैरह तो आपके पास पहुँच गया होगा इस वीडियो के ज़रिए से। कोशिश करूँगा आप भी ट्राई कीजिए, कुछ वगैरह आप लोग भी दे सकते हैं वीडियो, अपने मोबाइल से बनाइए, कंप्यूटर से सिर्फ एडिट कीजिए या फिर मोबाइल पे भी एडिट जो ऑप्शन मिल जाता है फिल्मोरा वगैरह, वहाँ से एडिट कर सकते हो फ्री में। तो आपको सिर्फ लोगो दिखाई देगा क्योंकि वो फ्री वर्जन है, आप पेड वर्जन यूज़ करोगे तो बहुत ही अच्छा होगा। आप अगर प्रोफेशनल वीडियो बनाना चाहते हो तो ज़रूर फिल्मोरा या फिर एडिटिंग सॉफ्टवेयर जो है उसका प्रीमियम वर्जन यूज़ करो या फिर प्रो वर्जन, तब जाके आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा वहाँ से, यानी आपका जो वाटरमार्क है वो हट जाएगा, आपका नहीं, जो सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो, यानी फिल्मोरा का फ्री वर्जन यूज़ करोगे तो फिल्मोरा का वाटरमार्क भी आ जाएगा। इस तरह का प्रॉब्लम अगर फेस करना है तो बहुत ही कम पैसों में, यानी 200-250 मैक्सिमम 200 से 250 रुपये लगते हैं और आपको फ्री में मिल जाता है एक सॉफ्टवेयर मोबाइल के लिए। बहुत ही कम है क्योंकि कंप्यूटर में जो सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन जो इंस्टॉल होते हैं उसका प्राइस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, और आपको वहाँ पर बहुत सारे चेंजेस भी करने पड़ते हैं, कंप्यूटर लगते हैं, कॉन्फ़िगरेशन चाहिए उसके लिए, और मोबाइल से आसानी से एडिट हो जाता है। आपके पास अगर मिड रेंज मोबाइल हो, स्नैपड्रैगन 6 सीरीज़ का मोबाइल, स्नैपड्रैगन 6 सीरीज़ का प्रोसेसर वाला मोबाइल हो, तो उसमें आप इजीली रिकॉर्ड करके एडिट वगैरह कर सकते हो अच्छे से। और उसके जगह पर आपका अगर हाई एंड मोबाइल हो तो वहाँ पर तो बाखूबी कर सकोगे। और आप अगर लो एंड यानी 5-6-7 हज़ार का मोबाइल है, 1 GB रैम, 2 GB रैम, 3 GB रैम वाला वेरिएंट यूज़ करते हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मोबाइल का जो GPU है वहाँ पर ज़्यादा यूज़ होता है। GPU और प्रोसेसर जो मल्टीपल यूज़ होता है उसके लिए आपको GPU और प्रोसेसर में ध्यान देना पड़ेगा, और मोबाइल का जो प्रोसेसर है वो अच्छा लेना पड़ेगा, और GPU एंड्रेनो 5006 या फिर 5005, 5002 जो भी है आप यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छा है। माली GPU भी यूज़ कर सकते हो और उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आप अच्छे से रिकॉर्डिंग कर पाओगे। बहुत सारे सॉफ्टवेयर है, आप लोगों को दिखा दूँगा, और कई सारे अच्छे डील्स वगैरह के वीडियो भी मैं बना दूँगा। मोबाइल जो प्राइस के अंदर आए, यानी आपका बजट अगर 7000 से 10000 है उसके अंदर मोबाइल, या फिर आपके टैबलेट ख़रीदना चाहते हो, या फिर कोई एक्शन कैमरा, बहुत सारे इस टाइप का डील्स वगैरह होगा, मैं बता दूँगा आपको, दिखा दूँगा। और इस तरह का प्रॉब्लम के लिए माफ़ी, क्योंकि क्या कहूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता। और कोई कहीं दूर पे जाके शूट भी कर सकता हूँ, पर मुझे अच्छा नहीं लगता बाहर शूट करने के लिए, बाद में देखा जाएगा बाहर अगर शूट करता हो तो। ये ट्रेंड फिर से चल पड़ा है, ये देखो, ये रहा ट्रेंड चल रहा है। तो इसका साउंड भी टेस्ट हो रहा है, आपको पता होगा। और मेरे सामने जो ट्रेन चल रहा है उसका साउंड आ रहा है कि नहीं मुझे पता नहीं है। सब्सक्राइब बटन दबाने के बाद बेल आइकन को भी दबा लीजिए, तो आपको जल्दी से नोटिफिकेशन पर थोड़ा बहुत आएगा। मैं वॉल के पास में ही खड़ा हूँ और इसके रिफ्लेक्शन पे कुछ साउंड माइक पे आ जाता है, यही प्रॉब्लम होता है। मेरा जो खिड़की है क्या पुराना टाइप का है, कुछ वहाँ से साउंड वगैरह आता है, घर में ही रिफ्लेक्ट करता है, घर में ही रह जाता है। और ये साइनस का प्रॉब्लम के लिए मैं छत पे आके ज़्यादा देर तक शूट भी नहीं कर सकता क्योंकि सर दुख रहा है, और मेरा बातें भी कुछ प्रॉब्लम आ रहा है मुझे बातें में, क्योंकि सर जब दुखता है मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरा साइनस का प्रॉब्लम है। आप लोग शायद मेरा जो फ्रेंड्स है वो जानते हैं, और आजकल सभी को मैंने देखा साइनस नहीं छोड़ता।
होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, आपको कुछ हेल्प मिला हो तो। और आप अगर मुझे सपोर्ट करेंगे तो मैं भी आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए इंटरेस्टेड हो जाऊंगा, और इंटरेस्टेड भी हूँ, पर और भी इंटरेस्ट मिलेगा और आप लोगों को बहुत ही अच्छे से सपोर्ट कर पाऊँगा। और आप अगर कोई सुझाव देना चाहते हो फ्रेंड के हिसाब से मुझे दे सकते हो, कोई भी बात नहीं कि ऐसा मुझे कोई भी सुझाव वगैरह नहीं दे सकते हो। कभी रिप्लाई में लेट हो जाता है। कभी एक बंदे ने मुझे पूछा था मेरा मोबाइल का मॉडल नंबर क्या है, जो जियो फ़ोन लिया था उसका, तो मैंने एक बार वीडियो भी रिकॉर्ड किया। बाद में जाके पता चला कि नया कैमरा है, कैमरे में मेमोरी कार्ड नहीं था। तो इस तरह का प्रॉब्लम मुझे कभी कभी फेस करना पड़ता है, उसके लिए मैं रिप्लाई नहीं दे सकता, पर कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा रिप्लाई देने के लिए। ये पुराना वर्जन का मोबाइल है, उसके लिए मैं बता देता हूँ। पुराना वर्जन का मोबाइल है, इसका एक नया वर्जन आ चुका है मार्केट पे, तो उसका मैंने देखा कि वो बहुत ही फास्ट है, इस मोबाइल के जैसा स्लो नहीं। इसका जो वर्जन है ये एकदम से प्लेन है, और जियो फ़ोन बहुत ही स्लो है भाई। ये यूज़ कैसे करते हैं लोग, और बैटरी एक दिन का भी नहीं चलता, सच में एक दिन का बैटरी भी नहीं चलता। और जो नया वर्जन है उसको मैंने यूज़ नहीं किया, जस्ट मैंने एक बंदे को हेल्प करने के लिए यूज़ किया था, तो तब उसका सेटिंग वगैरह देखना था, और डिस्प्ले का जो 30 सेकेंड या फिर टाइम आउट था, वो टाइम आउट ज़्यादा करने के लिए मुझे दिया गया था। तो मैंने जस्ट हैंड में लेकर देखा, तो तब जाके मुझे दिखा कि बहुत ही फास्ट है और आसानी से एक्सेस भी किया जा सकता है कई सारे आपको एप्लीकेशन को। और कैमरा वगैरह सेम ही कन्फिगरेशन है, थोड़ा बिल्ड क्वालिटी की में चेंज आया है। इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही चीप लगता है, पर उसका बिल्ड क्वालिटी थोड़ा बहुत प्रीमियम लगता है। प्रीमियम मतलब आपके 1000-2000 में जो मोबाइल होना चाहिए था उसके जैसा ही लगता है। पर जियो फ़ोन ले सकते हो, यही है, शुरू हो गया है। देखिए यही होता है, हमेशा ही होता रहेगा जितना देर तक मैं यहाँ पे शूट करूँगा। ट्रेन भी काफ़ी लंबा है। गुड बाय, जय हिंद। फिर से मुलाकात होगा नेक्स्ट वीडियो पर।